Good morning, students, and again welcome back you all in my class. And I hope you all are so dear students. Now we are proceeding towards our next topic. Okay, so before moving ahead, I just want to say something to you all that this chapter, that is introduction chapter, is going on. Okay, so from this chapter we have to cover some important topics. We have to cover all the topics which are very, very important for your exam. Okay, the topics which need to be covered in this chapter are, देखिए आप लोग कौन सा टॉपिक उस चैप्टर में है. ओके, सो आप लोग देखिए पहला टॉपिक आपका क्या है, दैट इज आपका डेफिनेटली व्हाट इज इकोनॉमिक्स. सो अबाउट इकोनॉमिक्स आई हैव ऑलरेडी सेड इन माय फर्स्ट क्लास. ओके, मींस व्हाट इज इकोनॉमिक्स. ओके, सो डियर स्टूडेंट्स, द टॉपिक व्हिच नीड टू बी कवर्ड इन दिस चैप्टर्स आर इकोनॉमिक्स, सेकेंड इज माइक्रो इकोनॉमिक्स and then third is about economy. Okay, economy. Then next is, so economics, about economics I have already discussed, and this about economics, sorry, and about economics I have discussed in my first class. Okay, मैंने अपने पहले क्लास में ही आप लोगों को बताया है कि what is economics. Okay, and then microeconomics भी आप लोगों का खत्म हो गया है. Okay, means what is microeconomics. Micro, by the term micro, what we mean by the term micro, we mean small. Okay, एक particular किसी एक को लेकर जो deal करता है, जैसे कि for example individual producer, individual consumer. Okay, so all these are the part of what microeconomics. By the term micro, we mean small. The word micro has been derived from Greek word that is micros, which means what? Which means small. Okay, जो भी पार्टिकुलर एक इकोनॉमिक एक इंडिविजुअल इकोनॉमिक यूनिट को लेके जो डील करेगा, पकड़ लीजिए एक इंडस्ट्री को लेके, एक फार्म को लेके, वो सब क्या है? ऑल दिस इज द पार्ट ऑफ व्हाट? माइक्रो इकोनॉमिक्स. ओके, सो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड. ओके, सो एंड देन अबाउट इकोनॉमी आई हैव ऑल्सो डिस्कस्ड. ओके, सो एंड देन नेक्स्ट इज सेंट्रल प्रॉब्लम्स ऑफ एन इकोनॉमी. ओके, सेंट्रल प्रॉब्लम्स ऑफ एन इकोनॉमी. ओके, so this topic I have also discussed. Okay, means I and in these students in a previous class, last class में मैंने आप लोगों को central problems of an economy पढ़ाया था. उसका मैंने दो part आप लोगों को दिया था, one is part one and another one is part two. Okay, तो मैंने दो part आप लोगों को already दे दिया है, तो please watch both the part. Okay, which will help you to understand this topic properly. Okay, so dear students, next is आपका सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी. ओके, एंड देन नेक्स्ट इज मार्केट इकोनॉमी. ओके, एंड उसके बाद नेक्स्ट का टॉपिक है पीपीसी, दैट इज प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व. ओके, production possibility curve. Okay, so dear students, about economics, microeconomics, and about economy, and then central problems of an economy I have already discussed. Okay, so now today, so our today's topic of discussion is centrally planned economy, then market economy, and if possible then production possibility curve. मैं आज आप लोगों को बता दूंगी. ठीक है, सो डियर स्टूडेंट्स, नाउ प्रोसीड, हम लोग प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट टूवर्ड्स आवर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी. ओके, सो प्लीज लिसन केयरफुली. Now I will start centrally planned economy. Okay, so मैं अभी आप लोगों को centrally planned economy के बारे में बताऊंगी. ठीक है, so please listen carefully. So I will start this topic, that is centrally planned economy. Now I'm going to start. So centrally Thank you.
lunch. Okay, so what is centrally planned economy? Okay, so centrally planned economy is that economy which are actually owned by our government. जो गवर्नमेंट ओन्ड करता है, जहाँ पे हर एक डिसीजन कौन लेता है? गवर्नमेंट. ओके, सो सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी इज ऑल्सो नोन एज सोशलिस्ट इकोनॉमी. ओके, इज ऑल्सो नोन एज व्हाट? सोशलिस्ट. सोशलिस्ट इकोनॉमी. व्हायर ऑल द डिसीजंस आर एक्चुअली टेकन बाय योर गवर्नमेंट, मीन्स जहाँ पे उसका दूसरा नाम क्या होता है? सोशलिस्ट. So another name of centrally planned economy is what? Socialist economy. So वहाँ पे हर एक decision कौन लेता है? Government. Okay? So higher. So higher, all the decisions are taken. Not profit making. So profit earn करना उन लोग का motive नहीं होता है. So government का motive क्या नहीं होता है? कि वो लोग profit earn करे. ठीक है, centrally planned economy का main motive क्या नहीं होता है? Profit earn करना उन लोग का motive नहीं है. उन लोग का motive क्या है? main उद्देश्य, मतलब उन लोग का main motive होता है क्या? समाज कल्याण. ओके, दैट इज सोशल वेलफेयर. सबका अच्छा हो, सोशल वेलफेयर इज देयर मेन मोटिव. ओके डियर स्टूडेंट्स, सो इन दिस इकोनॉमी, इन सेंट्रली प्लान इकोनॉमी consumption of goods are taken by the government. Okay, so आप लोग देखिए centrally planned economy में regarding production, कितना production करना, how what to produce and for whom to produce and how to produce. So these are the three central problems of our economy. Okay, is faced by every economy, that is what to produce, क्या produce करना है, हाउ टू प्रोड्यूस, किस तरह से उसको प्रोड्यूस करना है. ठीक है, इसके बाद आपका फॉर होम टू प्रोड्यूस, किसके लिए प्रोड्यूस करना है और किसको कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है, मतलब ताकि सबको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर सके. ठीक है, मतलब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना इज अनदर इम्पोर्टेंट मोटिव ऑफ व्हाट? गवर्नमेंट, दैट इज सेंट्रली प्लान इकोनॉमी का. और एक मोटिव क्या है? सबको इनइक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ना हो, सबको इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन किया जाए, इज अनदर इम्पोर्टेंट मोटिव ऑफ व्हाट? मोटिव ऑफ गवर्नमेंट. ओके, सो रिगार्डिंग प्रोडक्शन, क्या प्रोड्यूस करना है, प्रोडक्शन मीन्स व्हाट? उत्पादन है कि नहीं. सो क्या प्रोडक्शन करना है, कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है और उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है अमंग ऑल द सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी, दैट इज मतलब पूरा सेक्शंस को भी इक्वली देना है, इसके बाद रिचर सेक्शन को भी देना है. मतलब देयर शुड नॉट बी एनी इनइक्वालिटीज, कुछ इनइक्वालिटीज वहाँ पे ना रहे. ठीक है, ठीक है, देखिए मतलब किस तरह से उसको डिस्ट्रीब्यूट करना है ताकि इनइक्वालिटी ना हो, मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए. ठीक है, इसके बाद कंजम्पशन, रिगार्डिंग प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन एंड कंजम्पशन ऑफ गुड्स, ठीक है, आर टेकन बाय द गवर्नमेंट. मतलब प्रोडक्शन कितना करना है, डिस्ट्रीब्यूट कितना करना है, किसमें कितना डिस्ट्रीब्यूट करना है. ठीक है, इसके बाद कंजम्पशन के बारे में ऑल दिस डिसीजंस आर एक्चुअली टेकन बाय द गवर्नमेंट इन केस ऑफ सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी. ओके, सो डियर स्टूडेंट्स, आई हैव सेड इन माय प्रीवियस क्लास दैट रिसोर्सेज आर लिमिटेड इन नेचर बट आवर वांट्स आर लिमिटेड, सो वी हैव टू यूज all these resources, scarce resources, properly and efficiently for the smooth functioning of our economy. Matlab,
जो हमारे पास स्कैर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज है, जो रिसोर्स का अभाव होता है, उसको प्रॉपरली यूज करना है, ताकि मेनली उसमें क्या हो, सबका बेनिफिट हो, सोशल बेनिफिट हो. ठीक है, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला था, घर के हेड ऑफ योर फैमिली, आपके पापा अगर कुछ भी इनकम करते, वो चाहेंगे कि अपने घर के सबका डिमांड्स को, वो डिमांड या फिर नीड्स को वो फुलफिल करे विथ हिज गिवन इनकम, विथ हिज लिमिटेड इनकम. ठीक है, नहीं सो सिर्फ, तो जैसे कि आपके पास अगर 10,000 या फिर 15,000 इनकम हो, उससे तो आपको सिर्फ खाना नहीं है, बहुत कुछ करना है. सो आपको तब डिसाइड करना पड़ेगा. ठीक है, इस किस तरह से उसको यूज करना है, इस तरह से उसको प्रॉपरली यूज करना है, इफिशियंटली यूज करना है, ताकि आपका रिजल्ट अच्छा आए, आपको बेनिफिट हो. ओके डियर स्टूडेंट्स, वहाँ पे भी सेम गवर्नमेंट डिसाइड करता है. ओके, किस तरह से रिसोर्सेज को यूज करना है, मीन्स व्हाट टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस, मतलब देखिए आप लोग, व्हाट टू प्रोड्यूस ताकि सोशल बेनिफिट हो. एंड मेन मोटिव इज व्हाट, सोशल वो मेन प्रिंसिपल होगा. ठीक है, आप लोग बोल सकते हैं प्रिंसिपल, मेन प्रिंसिपल वहाँ पे क्या है, मेन प्रिंसिपल, मेन मोटिव क्या है, सोशल बेनिफिट. ओके सो डियर स्टूडेंट्स, तो ठीक उसका उल्टा मार्केट इकोनॉमी, मार्केट इकोनॉमी का दूसरा नाम होता है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, इसके बाद आपका फ्री मार्केट इकोनॉमी. ठीक है, सो डियर स्टूडेंट्स, वहाँ पे और एक बात है, वहाँ पे इंपॉर्टेंट, जैसे कि वहाँ पे कुछ भी डिसीजन, जैसे कि आपका आपका सेंट्रल प्रॉब्लम्स, कुछ भी इकोनॉमी में अगर प्रॉब्लम हो, तो वो कौन सॉल्व करेगा, गवर्नमेंट. ओके, गवर्नमेंट सॉल्व करेगा, हाउ, कैसे, थ्रू प्लानिंग. जैसे कि हम लोगों ने पहले, आप लोगों ने पढ़ा है कि नहीं, आई डोंट नो, थ्रू 5-year प्लान. ठीक है, तो थ्रू प्लानिंग वो क्या करेगा, उसको प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा. ठीक है, अभी तो प्लानिंग को, मतलब प्लानिंग उठा दिया गया है, उसके जगह पे आपका नीति आयोग आया है. सो पहले जैसे कि आपका प्लानिंग, गवर्नमेंट क्या करता है, प्लान करता है, मीन्स हाउ टू सॉल्व ऑल दिस प्रॉब्लम एंड हाउ टू एलोकेट आवर रिसोर्सेस प्रॉपरली, उसको किस तरह से एलोकेट करना है ताकि सबका बेनिफिट हो. मीन्स मेन मोटिव ऑफ प्लानिंग इज व्हाट, ओवरऑल ग्रोथ ऑफ आवर कंट्री, ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ आवर कंट्री, डेवलपमेंट सब कुछ आ जाएगा डेवलपमेंट में, एजुकेशनल बोलो या फिर इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट बोलो. ठीक है, सो मेन गवर्नमेंट उसको किस तरह से सॉल्व करेगा, कुछ एक डिसीजन लेगा, प्लानिंग करेगा, प्लानिंग करके उसको सॉल्व करने का ट्राई करता है. ठीक है, और उसमें प्लानिंग में क्या प्लान करेगा, मीन्स किस तरह से हमारे कंट्री का ग्रोथ करना है, किस तरह से हमारे कंट्री का डेवलपमेंट करना है, उसके बारे में उनको डिसीजन लेगा. तो आप लोगों का इस 5-year प्लान तो नहीं है, सो आई मतलब जब आप लोग इंडियन इकोनॉमी में 2nd year में आप लोगों को मिलने वाला है. ठीक है, सो डियर स्टूडेंट्स, सो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस टॉपिक.